देखिए फ्रेंड्स, ये रात की बारिश के बाद सुबह का मौसम, कितने बादल हैं अभी तक। सुबह 7 बजे का मौसम है ये। देखिए अभी हर तरफ बादल ही बादल छाए हुए हैं। मैं नोडी को लेकर छत पर आई हूँ और नोडी छत पर घूम रहा है और इतनी देर में मैं अपने प्लांट्स वगैरह भी देख लेती हूँ। ये देखिए बैंगन भी लगे हुए हैं फ्रेंड्स मेरी छत पर। बारिश के बाद तो ये सब और भी सुंदर लगने लगते हैं, एकदम साफ सुथरे हो जाते हैं। नोडी भी छत पर घूम रहा है और मैं अपने प्लांट्स देख रही हूँ। इन प्लांट्स को देखकर इतना सुकून मिलता है सुबह सुबह, बहुत ही सुंदर लगते हैं ये प्लांट्स। ये देखिए फ्लावर का कलर कितना प्यारा लग रहा है और ये वाला देखिए बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ये, बहुत प्यारे।